મે ટેક્સટાઇલ રિસર્ચ એસોસિએશન એટલે કે મિનિસ્ટ્રી ટેક્ટર ટેક્સટાઇલ ગવર્મેન્ટ ઓફ ઇન્ડિયા દ્વારા એક ખાસ યાન કરવામાં આવ્યું છે જેનાથી બ્લડ પ્રેશરના દર્દીઓને રાહત મળશે આ યાનથી બીપીના દર્દીઓને હાઈ બ્લડ પ્રેશરના સમય સમયે વીસ થી ત્રીસ ટકા રાહત મળી રહેશે ટેક્સટાઇલ ઉદ્યોગ માટે સુરત પ્રખ્યાત છે પરંતુ હવે આ ઉદ્યોગમાં લોકોને વધુ સારી

તો તેમને ત્રીસ ટકા બ્લડ પ્રેશર ડાઉન કરવામાં મદદ મળી રહેશે એટલું જ નહીં આવનાર દિવસોમાં આ ફેબ્રિકના કારણે માટે જે સોક્સ પહેરવામાં આવ્યા છે તે પણ તૈયાર કરી શકાશે બીજી બાજુ આ યાનમાં સંશોધનકર્તા દ્વારા જણાવવામાં આવ્યું છે કે ખાસ ચારકોલ બનાવવા માટે યાને એક પદ્ધતિથી સળગાવવામાં આવે છે અને તેનાથી આ ચારકોલ તૈયાર થાય છે આ વાસ્તવિક કોલ નથી પરંતુ બાયોલોજિકલ કોલ કરી શકાય છે તમામ પ્રક્રિયા થકી આ ચાર બાબુ ચાર કોલ તૈયાર કરવામાં આવે છે ચાર કોલ હોવાના કારણે જે યાન તૈયાર થાય છે તેનાથી જે કાપડ બનશે તે કાળા રંગનું રહેશે તેમ છતાં તે હાઈ બ્લડ પ્રેશરના દર્દીઓ માટે ઉપયોગી બની રહેશે માય સેલ્ફ મેરા નામ હે ડોક્ટર પંકજ ગાંધી और मैं साइंटिस्ट हूँ यहाँ पे मैं डायरेक्टर के पोजीशन पे कार्यरत हूँ मंत्रा बेसिकली मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल के तहत आती एक संस्था है यहाँ पर हम लोग टेक्सटाइल और पॉलीमर साइंस ऊपर रिसर्च करते हैं तो आप देख सकते हैं कि ये पॉलीमर का चिप्स है दैट इज़ पॉलीएस्टर चिप्स जिससे यान बनाया जाता है जो नॉर्मल यान बनता है वो आप देख सकते हैं अभी एक्रॉस द ग्लोब ऐसा कुछ रिसर्च है कि पोलीएस्टर से क्या ज़्यादा बेनिफिट लिए जा सके तो रिसर्च लिटरेचर से ऐसा पता चला कि अगर हम कुछ स्पेसिफिक चारकोल जिसे कोयला कहा जाता है जो माइंड से निकलता है वो कोयला नहीं चारकोल जो बायोलॉजिकल सोर्स से बनता है तो हमने बाम्बू से उसका एक स्पेसिफिक चारकोल बनाया पायरोलिसिस प्रोसेस से हम लोग गए और एक चारकोल हम लोग ने डेवलप किया फिर हमारे पास चैलेंज ये था कि यह चारकोल मटेरियल को पॉलीमर में कैसे लेके जाए तो आप देख सकते हैं कि आ... ये नॉर्मल नॉर्मल पॉलीमर और ये बाम्बू चारकोल पॉलीमर दोनों में फ़र्क आप महसूस कर सकते हैं फिर नॉर्मल पॉलीमर से तो सब लोग ज्ञान बनाते हैं ये बाम्बू चारकोल का एक चैलेंज था कि बाम्बू चारकोल मटेरियल को पॉलीमर के साथ कैसे रखा जाए तो कुछ हमने बेसिक जो स्कूल की केमिस्ट्री या फिजिक्स है फिजिक से उसका यूज़ करके एक स्पेसिफिक प्रोसेस से बाम्बू चारकोल मटेरियल को पॉलीमर पर रखा है फिर वही पॉलीमर को हमने मेल्ट करके ये बाम्बू चारकोल यान बनाया है जो मेडिकल एप्लीकेशंस में इसका काफ़ी सारा यूज़ है जैसे मान लो कोई हाई ब्लड प्रेशर वाला आदमी है तो ये यान से जो भी कुछ टेक्सोराइजिंग करने के बाद गारमेंट बनेगा या फैब्रिक बनेगा जिससे टी शर्ट बनते हैं अगर वो बंदा पहनेगा तो उसका ब्लड प्रेशर काफ़ी हद तक कम हो जाएगा ये मेडिकली कहीं पे रिसर्च है बट हमारा चैलेंज था कि हमें यान बनाना है तो हम लोग ने वो यान बना दिया है सर कितने ब्लड प्रेशर रिड्यूस कर सकता है? ये अराउंड आप पकड़ के चलो कि बीस से तीस परसेंट तक रिड्यूस हो सकता है ऐसा मेडिकल साइंस में लिखा हुआ है बट दैट डिपेंड्स ऑन अगेन रिसर्च कि बाम्बू चारकोल का कंटेंट कितना है जैसे जैसे हम लोग ये पोलीमर के अंदर बाम्बू चारकोल बढ़ाते जाएंगे अभी हम एक लेवल पे आए हैं दो लेवल तीन लेवल जो भी ऑप्टिमम लेवल हम लोग कर सकते हैं तो जितना बाम्बू चारकोल ज़्यादा होगा मतलब ऑप्टिमम उससे ऊपर जाएगा तो वो नुकसान भी कर सकता है तो एक ऑप्टिमम लेवल हमको डिराइव करना है कि वहाँ तक अगर पहुँच जाते हैं तो मैक्सिमम बेनिफिट सोसाइटी को पेशेंट्स को मिल सकता है, है। इसे नीटे नीटिंग मटेरियल में आप जॉइंट्स में जिसको भी पेन है तो नॉर्मल सॉक्स या नॉर्मल जो पेन रिलीवर सॉक्स आपको मिलते हैं मार्केट में उसकी कंपेयर से अगर ये यान से बने हैं तो दिस विल बी मच एटलीस्ट थर्टी फोर्ती परसेंट मच बेटर देन द एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट्स अवेलेबल इन द मार्केट सो ये बेनिफिट मिल सकता है नाउ उमेश भाई विल टेल कि दरक एक नीति निशा में कायदाने रीत हो रहे तो एस एफ की न्यूज चैनल